अस्सलाम वालेकुम जी भाई, क्या हाल है? ठीक हो? अच्छा भाई, ये अपनी ग्लॉक 19 Gen 5 देख लो, ठीक है। ये बिल्कुल A+ क्वालिटी चीज़ होती है। इसका ये फाइबर जो है ना ओरिजिनल होता है, और बाकी मटेरियल इसकी 40-41 वाले। ये बैरल की शाइनिंग देख लो। वो इससे आगे फिर इंग्लिश होता है, ठीक है ना। ये देख लो।